बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें कितने सेब लगे हैं, फुल है बिल्कुल। वो सामने पार्क है, एप्पल का मौसम है। यहाँ पे बहुत छोटे छोटे हैं, इधर बड़े हैं। ये हम आए हुए हैं, अभी तक बंदे नहीं आए। ये मेरा कजन इली को फोन मारने लगा है, इमरान, बहुत अच्छे क्रिकेटर हैं। इन्होंने हमें 6:30 का टाइम दिया था और देखें ये इनके बाद है। इनके वादों में हम रहेंगे तो ये आ गया। हम इंशाल्लाह ताला इस विकेट को यूज़ करेंगे एज ए विकेट, तो अच्छी एक्सरसाइज हो जाती है। ओ ये फौरन जमाल साहब की मेरी छोटी बेटी है, इसको बहुत शौक है कबूतर के साथ खेलने का। डरती भी है लेकिन पसंद भी बहुत करती है, तो बहुत फनी सिचुएशन बन जाती है। तो इसकी जो बड़ी बहन है आलिया, इसने नई बाइक ली है और अभी अभी वो चलाना भी सीखा है उसने, कुछ दिन हुए, तो बहुत शौक है इसको। तो जैसे हम क्रिकेट वगैरह से फारग हो जाते हैं तो मैं ले आता हूँ इधर, और ये देखे कितनी खुशी से चला रही है। बहुत दूर पहुँच गई है। अभी हम आते हैं, ये है स्पार्क हिल पार्क, मैं इसका छोटा सा विजिट करा दूँ आपको। मैं अक्सर इधर आता हूँ शाम की रोटी खाने के बाद वॉक करने के लिए, तो बहुत अच्छा पार्क है, बहुत बड़ा है और बहुत मज़ा आता है इधर वॉक करने में। तो कभी कभार थोड़ा जल्दी आ जाते हैं इधर, बंदे क्रिकेट वगैरह खेल रहे होते हैं, के साथ ज्वाइन भी कर लेते हैं। यहाँ वॉक कर सकते हैं और ये प्रैक्टिस के लिए बना हुआ है। बहुत अच्छा मौसम है पसीना निकालने के लिए और एक्सरसाइज के लिए, बहुत ही अच्छा मौसम है और बहुत कम आता है यूके में, और यूके के वेदर का तो कोई पता नहीं है। एक दो दिन गर्मी रहती है, उसके बाद फिर मौसम वो सर्द हो जाता है। सर्दी तो नहीं आती लेकिन काफ़ी सर्द हो जाता है सम टाइम। तो मैं और मेरे साथ यही सुनील भाई हैं। सुनील भाई आप बताएं इनको कल क्या था, आज क्या है? कल हम इधर आए थे, बहुत ज़्यादा गर्मी थी और आज देखें कितनी सर्दी हो गई है। ये है यूके, इसको बोलते हैं यूनाइटेड किंगडम, और बंदे इधर आने में कोई मौसम का नहीं पता, कोई पता। कल ये पार्क फुल था बंदों के साथ, बहुत फुल था, आज देखो खाली पड़ा। शाम का टाइम है, चेक ना करो। अभी आपको अंदर चल के दिखाते हैं। ये देखें,
ਇੱਥੋਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਪਾਰਕ ਹੈ, ਇਹ ਬਣੇ ਹੋਏ ਹੈ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ, ਉਸਕੇ ਆਗੇ ਪਿੱਛੇ ਕ੍ਰਿਕਟ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹੈ। ਇਹ ਪੈਟਰੋਲ ਸਟੇਸ਼ਨ, ਇਹ ਇੰਟਰੈਂਸ ਹੈ। ਅੱਜ ਤਕਰੀਬਨ ਹਾਲੀਆ ਕੁਛ ਕੁਛ ਬਣੇ ਸਿਰਫ ਦੋ ਪਾਰਕਿੰਗ ਦੀ ਪਾਰਕਿੰਗ ਪਾਰਕ ਹੋ ਗਈ ਪਾਰਕ।